Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो वापस आ गए अपने ब्लॉग के साथ। उम्मीद करता हूँ सब कैसे होंगे, मज़े में होंगे, ऐसे मेरे ब्लॉग एंजॉय कर रहे होंगे। सो भाई आज ब्लॉग में सीन्स कुछ तरह हैं कि जी हम लोग जा रहे हैं कराची। बाकी मेरी आप लोगों ने थंबनेल देख लिया होगा, तो पिछली दफ़ा की तरह अगेन आपके लिए सरप्राइज़ है। तो सरप्राइज़ हमारे लिए भी है। तो फिर हम सुबह निकलेंगे कराची के लिए इंशाल्लाह खैर से। तो आप सब लोगों ने दुआ करनी है कि हम खैर से कराची पहुँच जाएँ इंशाल्लाह। न्यूज़ में भी आ रहा है कि जी नेशनल हाईवे बंद है, सैलाब की वजह से काफ़ी परेशानी है लोगों को, ये वो, लेकिन अल्लाह खैर करे। इंशाल्लाह हमने कराची पहुँच के दम लेना है। तो ऐसे हमारे साथ रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो फिर अभी 10 बज रहे हैं, हमने पैकिंग वगैरह सारी कर ली है। तो अब इंशाल्लाह सुबह निकलेंगे कराची के लिए। तो ऐसे हमारे साथ रहें और हमें मेरे ब्लॉग में एंजॉय करें। Do you believe me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me? अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, हाजिर होते हैं प्यारी सुबह के साथ। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह सारे रेडी वगैरह हो गए हैं, हमने सामान वगैरह भी रख लिया, गाड़ी भी अल्हम्दुलिल्लाह रेडी है। तो अभी हम थोड़ी देर के बाद निकले हैं कराची के लिए। तो ऐसे आप लोगों ने हमें अपनी दुआओं में याद रखना है और ऐसे हमारे साथ रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और पाकिस्तान के मज़े एंजॉय करें। Do you believe me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. तो गाइस अभी हमने सक्कर क्रॉस किया है। तो अभी दोबारा उन्होंने फ़ोन वगैरह किया है, तो भाई आगे रास्ते वगैरह बंद है। तो ये बीच का एक रास्ता है, वहाँ से जाएंगे। अभी हम थोड़ी देर के लिए यहाँ रुके हैं, उसके बाद चलते हैं इंशाल्लाह। कराची पहुँच के रहेंगे, आप लोग दुआ करें। I'm a lonely soul. Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me? सो गाइस फाइनली जी ऑफिस का सफ़र हमने कर लिया था। अभी हम यहाँ पे सेवन शरीफ पहुँचे हैं। तो हम गुज़र रहे थे, तो हमने सोचा लाल शहबाज कलंदर की दीदार कर लें, दरबार भी देख लेंगे, आपको भी दिखा देंगे। तो उसके बाद फिर चलते हैं कराची। तकरीबन आधा सफ़र हमने कर लिया, बाकी आधा सफ़र रहता है। तो अभी हम जा रहे हैं, आप दरबार देखें, फिर उसके बाद कराची चलते हैं। बाकी पीछे आप लोगों ने फ्लड वगैरह देखा होगा यार, बहुत फ्लड आया हुआ है यहाँ पे। सिंध की आवाम बेचारी गरीब डूब रही है, कोई इनको सहारा देने वाला नहीं है। पीपी की आवाम पता नहीं कहाँ पे है। तो मतलब काफ़ी यार इनको ना दुख का सामना करना पड़ा है, अल्लाह माफ़ करे।
गाइस सूरत हाल यही है कि भैया अभी हम सेवन शरीफ पे हाज़िरी दे के वहाँ से निकले हैं। जैसे ही थोड़ा सा आगे आए हैं तो यहाँ पे जी बंद टूट गया है। तो ये पहले आप पानी देखें, सारा ये पानी है, इधर भी है, उस तरफ भी पानी है। तो जो यहाँ के मुकामी थे उन्होंने रास्ता बंद किया है, वो देखो स्ट्राइक की हुई है उन्होंने। वो कहते हैं जी हमें बंद करके दो, फिर आपको जाने देंगे, नहीं तो हमारे घर डूब जाएंगे। बड़ी मुश्किलें पेश आ रही हैं यार। हमारा जो 10 घंटों का सफ़र था वो 15 घंटों में चला गया। अभी मज़ीद कोई पता नहीं कितने घंटे लगेंगे हमें कराची पहुंचने में। आप लोगों ने दुआ करनी है, अल्लाह खैर करे। मुल्क के हालात बहुत ख़राब हुए पड़े यार। कराची के हालात सिंध के काफ़ी ख़राब हुए पड़े हैं। वहाँ बहुत सारी डूब रही है, बहुत पानी आया हुआ है यहाँ पे, बहुत मसले पेश आए हैं। जो भी हो भाई हमें कराची पे पहुँच के दम लेना है इंशाल्लाह। ऐसे हमारे साथ रहें, देखते। फुल ऑन ज़लालत के बाद हम अल्हम्दुलिल्लाह ट्रैफिक से निकल के, स्ट्राइक से निकल के हैदराबाद पहुंच गए हैं। बाकी पीछे बचा 2 घंटों में इंशाल्लाह रास्ता आगे साफ है, खैर से कराची पहुँच जाएंगे। तो भी हम चाय पी रहे हैं, फिर इंशाल्लाह चाय पी के निकले हैं कराची। तो गाइस फाइनली जी लंबे तवील सफ़र के बाद अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली जी हम कराची पहुंच गए हैं। ये है जी आसिफ साहब, भाई हमसे पहले पहुंच गए थे। ये प्यारे भाई अरशद भाई, क्या हाल है भाई? ठीक हो भाई? दा इंट्रोडक्शन करा ना ये वो इंट्रोडक्शन खुद कराएगा भाई। ये आंटी है क्या तरह बताओ ना इसको। हेलो, अल्लाह का बंदा है। आप सुनाओ इधर यूट्यूब वालों को बताओ, सालों से हाल वालों आप। ये इधर कराची में था, ये हमारे साथ नहीं था। ये रहा शाहजहां साहब, ये भाई भी मेरे साथ थे लेकिन दिखा भी रहा हूँ इनको। ये रहा जाजिब साहब और ये GM भाई। सर कैसे हैं? ठीक हैं, फिट हैं। और ये अंकल जावेद भाई और ये रहस काजल साहब। तो गाइस सारों से इंट्रोडक्शन तो हो गया है। तो भाई इसी के साथ हम अभी रेस्ट करेंगे। यहाँ पे बाहर चाय पीने आए थे, तो चाय पी के फिर हम घर जाएंगे, रेस्ट करेंगे। फिर बाकी का सीन आपको सुबह दिखाएंगे और आपको बताएंगे हम कराची किस वजह से आए थे। जो कराची आने की मेन वजह, ये भाई बैठे हैं। भाईजान कैसे हैं? ठीक हैं। कराची लाने वाले ये भाई थे। हम क्यों आए हैं, किस वजह से आए हैं? इन भाई की वजह से आए हैं। भाईजान कंग्रेचुलेशन पूरी यूट्यूब फैमिली। ये भाई को आपने मुबारकबाद देनी है, बहुत बड़ी भाई ने फतह की है। तो गाइस रात वाले सीन तो आप लोगों ने देख लिए। रात हम सो गए थे, वापस आ गए। सुबह उठे, फ्रेश वगैरह हो गए, तैयार वगैरह हो गए हैं। तो इंतजार में बैठे हैं। जैसे भाई वो लोग सारे तैयार हो जाएंगे तो फिर हम जाएंगे कदम में। यार तो मैंने आपको बताया था वो भाई के बारे में, तो क्यों आए हैं तो बता देता हूँ कि भाई अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के करम से प्यारे भाई SGM अहमद इंदर साहब को बेटा हुआ है। तो हम इसलिए यहाँ पे कराची आए हैं। तो भी हम जाएंगे उधर, बेटे अपना बेबी को देखने, फिर वापस आएंगे। यहाँ पे खाना वगैरह यही भी होगा। बाकी दोस्त अहबाब भी आएंगे, मेहमान भी आएंगे, उनसे मुलाकात करवाएँगे आपकी। ऐसे हमारे साथ रहें, देखते रहें, एंजॉय करें। तो गाइस बात वगैरह तो हो गई है। अभी मैं जा रहा हूँ नीचे स्टोर पे, कुछ सामान वगैरह लेना है मेहमानों के लिए। पानी की बोतलें हो गई, टिन वगैरह हो गए, वो लेना है अभी हमने जाके नीचे। तो चलते हैं, फिर आपको सलमा स्टोर दिखाते हैं। नीचे मार्केट है पूरी, ग्रोसरी स्टोर है, वहाँ पे हर चीज़ मिलती है। जाजिब साहब है और अजगा भी पड़े।
अस्सलाम फ्रेंड्स, आज है जी डे 2 हमारा कराची में। कल का सीन तो आप लोगों ने देख लिया, कोई ख़ास सीन नहीं था, बस मेहमान वगैरह आए थे, उनको खाना वगैरह खिलाया और दोस्त अहबाब भी थे, उनके साथ बातें वगैरह हुई, भाई के दोस्त भी थे। तो अभी हमारा सीन बना है, मौसम दिखाता हूँ कराची का। ये देखें बहुत लंबी मौसम बना हुआ है। तो अभी हम सारे तैयार हो रहे हैं। हासिफ साहब ये खड़े हैं। हासिफ भाई कैसे हो? ठीक हो? कहाँ चल रहे हो फिर आज? तो भाई कह रहे हैं कि सीव्यू पे चलते हैं, मौसम अच्छा बना हुआ है। तो अभी हम जा रहे हैं सीव्यू पे, आपको भी सीव्यू दिखाते हैं। पिछले दफ़ा तो हमने पूरा व्लॉग बनाया था सीव्यू का, थोड़ा बहुत आपको दिखाएंगे सीव्यू। इंजॉय करने जा रहे हैं, तो ऐसे हमारे साथ रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमें देखते रहें। ये हैं जी जाजिब साहब, सर कैसे हो? ठीक हो? कराची में मज़ा आ रहा है? तो गाइस सीव्यू तो आप लोगों ने देख लिया। अभी हम जा रहे हैं, हॉर्स राइडिंग करेंगे, तो आपको हॉर्स राइडिंग के मजे देंगे। तो बाकियों ने शायद नहीं करने, शायद करें, लेकिन भाई मैं तो करूँगा। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, तो जी आज है हमारा कराची में तीसरा दिन। तो कल आप लोगों ने देखा हम सीव्यू गए थे, हमने तो बहुत इंजॉय किया। उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने भी इंजॉय किया, हॉर्स राइडिंग की, वहाँ पे मज़ा आया। तो इसके साथ हम अपना व्लॉग करते हैं दी एंड। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को व्लॉग पसंद आया होगा। ऐसे हमारे साथ रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इंजॉय करें। तो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह बाकी व्लॉग में। तो अभी हम घर जाने आज इंशाल्लाह घर चले जाएँगे खैर से। आगे देखते हैं क्या होता है। इससे हमारे साथ रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल को एंजॉय करें।